क्यूब में आज अनबॉक्स किया है शाइनी स्टील फिनिश में वर्लपूल का ये फ्रिज, जिसका मॉडल नेम है IF375 INV ओमेगा स्टील और इसकी प्रिंटेड MRP है 49,590। ये एक 3 स्टार इन्वर्टर फ्रिज है विद एनुअल इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन ऑफ जस्ट 237 यूनिट्स। काफी स्पेशियस फ्रीजर सेक्शन इसका है विद अ टेम्परेचर कंट्रोलिंग नॉब इनसाइड द फ्रीजर। नीचे का सेक्शन काफी अच्छा है लुक के मामले में, जो आता है टफन ग्लास विद सिल्वर एज फिनिश के साथ। 4 शेल्फ्स आते हैं इसमें विद बड़ा वेजी बॉक्स और साइड में एक लॉक भी है। कंप्लीट वारंटी है 1 साल की, कंप्रेसर पे 10 साल की, और डिस्क्रिप्शन में लिंक के थ्रू आपको 35,000 के अंदर आराम से मिल जाएगा ये फ्रिज।